व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है कोरेक्स टी। आज हम जानेंगे इसके ब्रांड के बारे में, इसमें कंपोजिशन, इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसका रेट, प्राइस और आप इसको कैसे ले सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी कंपोजिशन की, इसके अंदर कौन कौन से सॉल्ट मिले हुए हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इसके अंदर ट्राइप्रोलिडीन, हाइड्रोक्लोराइड और कोडीन फॉस्फेट मिला हुआ है, जो कि हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। जो कोरेक्स टी कफ सिरप है, ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है मेडिसिन का जो हमारे ड्राई कफ को रिलीव करने में काम आता है। अगर हमें ड्राई कफ हो रहा है तो हम ये मेडिसिन ले सकते हैं। ये हमें रिलीफ दिलाता है एलर्जी जैसे सिम्टम्स के लिए, जैसे कि रनी नोज़, स्टफ़ी नोज़, स्नीजिंग, इट मीन्स जल्दी जल्दी खांसी आना, हमारे आँखों में पानी आना या कंजेशन होना या स्टफीनेस होना, इन सब में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। जो कोरेक्स टी कफ सिरप है, ये हम कैसे ले सकते हैं, हम इसके बारे में जानते हैं। जो कोरेक्स टी सिरप है, ये आप खाने से पहले भी ले सकते हैं और खाने के बाद भी ले सकते हैं। इसको लेने के लिए आपको क्या करना है, आपको सिर्फ 1 टेबल स्पून आपको कफ सिरप पीना है और आप ऊपर से कुछ भी मत लीजिए। अगर आपको ये कड़वी लगती है तो आप इसको 1 कप पानी गर्म करके आप उसके अंदर 1 टेबल स्पून दवाई डाल के आप वैसे भी पी सकते हैं। जो ये कफ सिरप है, ये एंटी एलर्जिक है, एंटी टसिव है और ये हमारे ड्राई कफ के लिए है, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। कोरेक्स सिरप को लेने के लिए आपको इंडिकेशंस मैं आपको दे चुकी हूँ। इसका जो प्राइस लिस्ट है वो है 110 रुपीज़। ये इजीली मार्केट में किसी भी मेडिकल शॉप पे अवेलेबल हो जाएगा, आप आराम से ले सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, हम आगे की बात कहते हैं, हम इसको किस तरीके से सेफ्टी डिवाइस की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो ये आपके लिए अनसेफ है, प्लीज़ अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट ज़रूर करें। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है या ब्रेस्ट फीडिंग अगर करती हैं तो उनके लिए भी ये बहुत ज़रूरी होगा कि वो एक बार अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट कर लें। अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो ड्राइविंग करते हुए भी ये दवाई अनसेफ है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि ड्राइविंग करते हुए ये हमारे लिए अनसेफ होता है क्योंकि हमें नींद आ सकती है, ये हमें बहुत लेज़ी बनाता है या डिजीनेस बनाता है। अगर हमारे किडनी या लीवर से हमें कोई भी प्रॉब्लम है या हमें कोई इन्फेक्शन है तो भी आप इसको अपने डॉक्टर के साथ कंसर्न करके ही लें। और अगर आपको कोल्ड कफ है या ज़्यादा कफ हो रहा है तो आप इसको इजीली ले सकते हैं, आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जो मैंने आपको अभी सेफ्टी मेजर्स बताए हैं, इनको आप ध्यान में रखें। अगर आप इन सब बातों को ध्यान में रखेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। एक बार हम फिर मिलेंगे और हमारी वीडियो को आप लाइक और शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए गुड बाय।